गांव की ठंडी सुबह थी। हल्की धुंध खेतों पर चादर बनकर बिछी हुई थी। आंगन में रखी लकड़ी की कुर्सी पर दादाजी बैठे थे और उनके सामने चाय का कप हल्का हल्का भाप छोड़ रहा था। आरव उनके पास बैठा था, पर उसका मन कहीं और था, क्योंकि उसके दिल में किसी की मुस्कान बस चुकी थी। नंदिनी। कॉलेज के रास्ते में जब भी नंदिनी उसके साथ चलती, हवा उसके बालों को छूकर गुजरती और आरव की धड़कन थोड़ी तेज हो जाती। नंदिनी की आंखों में एक सुकून था, उसकी मुस्कान में अपनापन और उसकी बातों में एक मिठास जो सीधे दिल में उतर जाती थी। एक दिन बारिश शुरू हो गई। दोनों लाइब्रेरी की खिड़की के पास खड़े थे। बाहर बूंदें गिर रही थीं और अंदर दिल की धड़कनें। आरव ने धीमी आवाज में पूछा, तुम्हें बारिश पसंद है? नंदिनी ने हल्की सी मुस्कान के साथ कहा, अगर साथ अच्छा हो तो हर मौसम खूबसूरत लगता है। उस पल दोनों की नजरें मिली और जैसे वक्त थम गया। धीरे धीरे उनका प्यार गहराने लगा। बिना कहे एक दूसरे को समझ लेना, साथ चलते हुए हाथों का हल्का सा छू जाना और नजरें झुकाकर मुस्कुरा देना। लेकिन आरव जानता था, उसकी जिंदगी में एक और सबसे अहम रिश्ता है, दादाजी। एक शाम उसने हिम्मत करके सब कुछ बता दिया। दादाजी चुपचाप सुनते रहे, फिर मुस्कुराकर बोले, बेटा, प्यार बहुत खूबसूरत एहसास है, लेकिन उसे निभाने के लिए सच्चाई और जिम्मेदारी चाहिए। कुछ दिनों बाद नंदिनी पहली बार घर आई, हल्की गुलाबी साड़ी में शर्माती हुई। उसने झुककर दादाजी के पैर छुए। दादाजी की आंखों में संतोष था। उन्होंने कहा, बेटी, अगर तुम्हारे दिल में सम्मान है तो मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है। उस रात चांदनी आंगन में उतर आई थी। आरव और नंदिनी पेड़ के नीचे खड़े थे। आरव ने धीरे से कहा, मैं हर सुबह तुम्हारे साथ देखना चाहता हूँ, हर सपना तुम्हारे साथ पूरा करना चाहता हूँ। नंदिनी ने धीमे से जवाब दिया, और मैं तुम्हारे नाम की मुस्कान बनकर रहना चाहती हूँ। हवा में एक मीठी खामोशी थी, दिलों में एक वादा था, साथ निभाने का, सम्मान करने का और अपने प्यार को सच्चा साबित करने का। समय बीतता गया, सपने पूरे हुए और एक दिन पूरे गांव के सामने दादाजी ने दोनों का हाथ एक दूसरे में रखकर कहा, आज से तुम दोनों एक दूसरे की जिम्मेदारी हो। आरव और नंदिनी की आंखों में खुशी के आंसू थे, क्योंकि उनका प्यार सिर्फ रोमांस नहीं था, वो भरोसे, संस्कार और दादाजी के आशीर्वाद से सजा हुआ एक खूबसूरत जीवन था।